ये हवरबोर्ड है। जैसे कि आप लोगों ने अभी बहुत से हवरबोर्ड्स देखे होंगे, लेकिन ये जो है ये नया मॉडल आया है जो कि मैंने अभी एक थोड़े घंटे पहले खरीदा है। तो ये इसका चार्जर है जिससे हम इसको चार्ज करेंगे। उसके अलावा एक इसकी की आई है या आप इसको रिमोट भी कह सकते हैं। इसके ऊपर एक ऑन ऑफ का बटन है और एक जिस तरह की लॉक लगता है और दो और इसकी सेटिंग्स के बटन है। और ये जो है यूजर मैनुअल है, इसके अंदर सब कुछ लिखा हुआ होता है कि बैटरी कब करनी है, कितनी चार्जिंग करनी है और ये सब चीज़। ये इसका अब हमने इसको ओपन किया है और ये देखिए ये नया मॉडल है, इसका ये नया मॉडल है। ठीक, अच्छा अब हम लोग इसको निकालते हैं। ओके, ये जो है नया मॉडल आया है। ओके, ये इसकी जब भी आप इसको नया खरीदें तो उसकी तकरीबन 1 या 2 घंटे चार्जिंग करें। जो मेरा चार्जर है जब उसकी चार्जिंग हो जाती है तो पहले तो इसकी रेड लाइट होती है, लेकिन जब इसकी चार्जिंग हो जाती है तो इसकी ग्रीन लाइट आ जाती है। तो जैसे फिर आप लोग का समझ। अब हम इसको पहले में चला कर देखते हैं कि ये किस तरह है। The Bluetooth device is ready to pair. अगर आप वो लेना चाहते हैं तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप वाला हॉवर्ड लें। ये बहुत अच्छा है, इसके अंदर ब्लूटूथ भी है। अच्छा, अब हम आप लोगों को ब्लूटूथ भी कनेक्ट करके दिखा सकते हैं, लेकिन अगर आप लोगों ने देखना है कि इसके अंदर ब्लूटूथ कैसे कनेक्ट होती है तो आप प्लीज़ मेरी नेक्स्ट वीडियो ज़रूर